الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسوله الكريم اللهم اغفر اللهم اغفر لنا ذنوبنا يا رب العالمين يا الله ہمارے گناہ maaf فرما اور ہماری خطاوں سے فرما اے رب العالمين امين رمضان المبارك کے حوالے इस वक्त हम बहुत छोटी छोटी गुफ्तु कर रहे हैं और वो गुफ्तगु कर रहे हैं जिस पर इतमान से हम अमल कर सकें हम इस बात को अपनी ज़िंदगी में रमज़ान के महीने में मतलब ये है कि इस पर अमल हो जाए हमसे ना जिसे तरह व तरहीब कहते हैं आज कुरान पाक के हवाले से इन शुफगु होगी छोटी सी गुफ्तु है मगर कोशिश कीजिए इन में जिन हदीसों का मैं हवाला दे रहा हूँ कि मैं और आप अल्लाह करे इन हदीसों को रमज़ान के मुबारक महीने में भी और अपनी ज़िंदगी में भी इस ज़िंदगी का मामूल बना सकें क़ुरान जैसे हम सबको मालूम है अल्लाह का कलाम है अल्लाह की वो गुफ्तु है जो उसने अपने आखिरी रसूल अलह सलासल्लाम से की और हम मुसलमानों के लिए किताब हिदायत है और हमारी ज़िंदगी का कानून है इसके बारे में इन इल्मी गुफ्तु तो अल्लाह खैर रखे रमज़ान के बाद करेंगे अब तो चंद छोटी मुख्तसर दिल में उतरने वाली एक चंद बातें करते हैं हम पहले तो ये याद रखिए कि शैतान को सबसे ज़्यादा नापसंद बात यह है कि कोई बंदा कुरान खोलकर उसकी तिलावत करनी शुरू सबसे नापसंदीदा बात है वो नहीं चाहता कि कोई मुसलमान बंदा या अल्लाह की बंदी कुरान खोल कर पढ़ना शुरू कर दे इसीलिए वो हज़ारों झमेलों में लगाए रखता है मेरा इसीलिए अल्लाह कुरान में इरशाद फरमाया फायजा करातल कुराना शैतान बिल्लाजीम ए मेरे बंदो ए मेरी बंदियों जब तुम कुरान खोल कर पढ़ो तो ये दुआ मांगा करो कि अल्लाह अपनी पनाहता फरमा मुझे शैतान से ना अल्लाह पर मेरे रब को मालूम था कि उस शैतान ने यह पहले ही अपने रब के सामने कहा था कि मैं तेरे मानने वालों के साथ क्या करूँगा ना इसलिए जब भी हम कुरान पढ़े पहली दुआ ये मांगे कि हम पढ़ते हाउस ऑफिल्लामन शैतान रजीम अल्लाह शैतान रजीम से उसकी उकसाहट से उसके बस वसों उसकी शैतानी से तेरी पनाह मांग रमज़ान का महीना है मेरे भाइयों, मेरी बहनों दोस्तों अजीज़ों कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक की तिलावत कर सके हम अल्लाह के रसूल सलाम ने फ़रमाया कि मेरा बंदा या मेरी बंदी जब कुरान की तिलावत कर रहे होते हैं उस वक्त मुझसे बहुत करीब होते हैं मेरा कुर्ब उन्हें हासिल उस वक़्त बहुत ज़्यादा होता है जब वो कुरान की तिलावत कर रहे अल्लाह पर इस तलावत के ज़रिए हमें मालूम नहीं होता कि जब हम तिलावत कर रहे होते हैं तो हमारा अल्लाह हमें कितना करीब कर लेता है अपने आप से फिर एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे उम्मत के लिए बेहतरीन इबादत कुरान की तिलावत है यानी बाकी इबादतें जो फ़र्ज हैं वो तो अलग हैं उसके बाद हम जो दूसरी इबादतें करने की नफिल हैं नवाफिल हैं जो भी हैं वो करते हैं उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे बेहतर इबादत कुरान की तिलावत है और उसके बाद मेरे और मौला मोहम्मद सल्लाम ने ऐसी प्यारी बात फरमाई काश मैं और आप उन्हीं लोगों में शामिल हो जाएं आप अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह ने फरमाया मेरे रब ने फरमाया कि मेरा जो बंदा या जो मेरी बंदी अहले ईमान में से कुरान की तिलावत में इतना मसरूफ़ होते हैं कि उन्हें दुआ मांगने का भी वक्त नहीं रहता काश मैं और आप भी इतने कुरान की तिलावत कर सके कि मेरा बंदा या बंदी कुरान की तिलावत में इतने मसरूफ़ होते हैं कि उन्हें दुआ मांगने का वक्त भी नहीं होता तो मैं उन्हें मांग बे मांगे भी मांगने वालों से ज़्यादा अता करता हूँ अल्लाह अकबर आमीन या मेरे रब हमें भी उन लोगों में शामिल कर ले जो तो तेरे कलाम की इतनी तिलावत करें कि हमें दुआ मांगने भी की भी फर्सत ना रहे फिर गौर से सुन लीजिए कि हम में से जो भी बहन भाई अजीज़ अकरबा कुरान की इतनी तिलावत करते हैं कि हमें दुआ मांगना याद नहीं रहता अल्लाह ने फरमाया मैं उनके बे मांगे ही उन्हें मांगने वालों से ज़्यादा अदा करता हूँ अल्लाह उमाम और फिर देखिए कुरान की चंद दुआएं भी हैं इस कुरान के ज़रिए अल्लाह के रसूल सलाम ने ये दुआएं हमें सिखाई अल्ला नवलूब ना बिलकुर लजीम ए अल्लाह हमारे कुलूब को इस कुरान के ज़रिए मुनवर कर दे वजय अखलाक ना कुरान और हमारे इखलाक को मुजय कर दीजिए इस कुरान के ज़रिए और हम ना लजीम और इस अज़ीम के ज़रिए हम पर रहम फरमाइए हम अपने अलब को अपने दिलों को अपने अंदर को अपने बातिन को जब तिलावत करते हैं तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह इस तिलावत के ज़रिए हमारे कुलूब को हमारे बादन को मनवर कर दे जाहिलियत की अंधेरे को अपने गुनाहों के अंधेरे को अपनी ज़ात से दूरी के अंधेरे को नूर में तब्दील करते रोशन करते मेरा अंदर मेरे रब और मेरे रब मेरे इखलाक को कुरान से मुजय कर दे यानी मेरे अखलाक ऐसे हों कि उनमें कुरान नज़र आए जब मैं इसकी तलावत करूँ तो मेरी ज़िंदगी मेरे अखलाक मेरे शब रोज़ कुरान की तरह हो जाएँ कुरान से मुनवर हो जाए मुजीन हो जाएँ इनकी तजयन हो जाए मेरा वो मुँह जिससे मैं कुरान की तलावत करता हूँ उससे बेहूदा गुफ्तु ना निकले गंदी बात ना निकले झूठ ना निकले फ्रेब ना निकले इसी जबान से मैं किसी को बुरा भला ना कह सकूं, किसी की हिब्बत ना कर सकूं, ये अखलाक का मुजीन होना है हमारी दुआ है अल्लाह से कि अल्लाह हमारे इखलाक को भी कुरान से मुजीन कर दे और हम पर हम पर बिल्कुल अरबर हम ना बिल्कुल बिल्कुर नज़ीम और इस कुरानीम के जरिए हम पर रहम फरमा भाइयों अजीजों, इसलिए मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहता इन छोटी छोटी बातों को ये पाँच छः सात मिनट का दर्ज है दोबारा दोबारा सुनिए और रमज़ान में इनशा ताली और रमज़ान के बाद भी इन सब बातों को अपनी ज़िंदगी में इन कोशिश करेंगे कि इन पर अमल हो और रमज़ान में भी अल्लाह हमें इन सब अदीस पर और क़ुरान की तिलावत पर अल्लाह हमारे लिए आसानी कर दे हमारे लिए आसानी कर देश की तलावत पर और इस पर चलने को आमीन या यामी अलबलाग आखिर दावाना अनिलहमदुल्ल रबीमीन